SMB Connect, India's largest integrated solution platform which connects SMEs and entrepreneurs across the nation. Despite several government initiatives and programs, Indian entrepreneurs and SMEs are still facing many challenges. Our mission is to help them overcome those by acting as a catalyst in propelling business growth, promoting innovation, technological advancement and digitalization, and making them successful global players. We have devised 5 pillars to stimulate productivity and growth of SMEs. Start, Manage, Expand series, annual knowledge event series organized concurrently in different cities of India, Advaita, to recognize and celebrate women entrepreneurs of India. Accelerate, entrepreneur awards to honor excellent and accelerating businesses. Listing services, provide a platform to expand digital footprint and customer outreach. Advisory services, help SMEs deal with industry-specific challenges and accelerate growth. Nationally recognized and well-acclaimed in India, SMB Connect is an industry pioneer that supports SMEs. By providing strategic and innovative end-to-end solutions, together let's help small businesses overcome all odds and succeed, because small can be big. Welcome all. MSMEs are facing unprecedented situation and going through one of the toughest phases. Though industry activity has started in few sectors and geographies, however, large number of MSMEs are confused about several directives coming from central, state and local administration. MSMEs are equally concerned about one post-lockdown, about post-lockdown strategy to be adopted for sustenance and growth. SMB Connect has invited two speakers to help address your concerns. SMB Connect is in dissemination of information and knowledge to MSMEs for last 5 years and has organized around 100 events, conferences and seminars across the country and connected with almost 50,000 MSMEs. We have Mr. Sanjay Nagi, Management Guru, who will address your concerns about strategy to adopt for MSME's sustenance and future growth. Sanjay's profile is here on the screen. We have... Yes, sir. Sanjay, welcome to the webinar. Now we can, I would like to introduce Shri Vijay Prakash, General Manager, NSIC. He will update on various regulations in place related to restarting industry and also talk about NSIC helpline, which has been started to smoothen and coordinate between central, state and local administration. So, this is a seminar, webinar where participants can hear the speakers and also put up their question. I will request both the speakers to kindly speak in good mix of Hindi and English, which we call Hinglish. And I will request now Mr. Sanjay Nagi to start his presentation. Once both the speakers have completed their presentation, we will have questions one by one and both the gentlemen will, to the best of the capability, answer those questions. Now, may I request Mr. Sanjay Nagi to start his presentation. Thank you, Raj. Thank you very much. And thank you, Sandeepan, for giving me the opportunity to connect with the 62 wonderful SMEs today. I will share a very brief presentation. मैं काफी सारे forums पे connected हूँ और ये देख रहा हूँ कि everybody is interested to know government क्या facilities करने वाली है, factory खुल गई, covid case आएगा तो क्या करेंगे,
कैसे होगा, कितने दिन बंद होगा, जेल जाएंगे नहीं जाएंगे. सो आई नो योर बिगर कंसर्न्स आर अराउंड व्हाट इज द गवर्नमेंट एंड द लोकल पुलिस इश्यूज. एंड आप सही कह रहे हैं, दिस इज द रियल वाइटल इश्यूज एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. However, it is not that आप जब normal हो जाए, मान लीजिए अगले महीने normal हो जाए और आपने शुरू कर दिया काम, तो आप जैसे कर रहे थे business, you can suddenly start going back to the same manner of doing business. That is not going to happen. So, my perspective in the short time that I have will be to introduce you to what will be the right building tools for SMEs to adopt, which will become useful to them when they start and open their factories. So I will skip some part of this presentation. So basically, इस समय का जो environment है, at this time, many of you might have heard this word of VUCA. VUCA means volatility, uncertainty, complexity and ambiguity. Volatility मतलब आज वो चीज है, कल वो चीज नहीं है. अभी कल तक हमें लग रहा था कि इंडिया में जुलाई तक खत्म हो जाएगा और कल एक डेटा आया जो कह रहा है कि जुलाई में पीक होगा. ठीक है, तो आपने कल तक जो भी बिजनेस प्लानिंग करी, दैट हैज नाउ बिकम वॉलेटाइल. इट वॉज देयर यस्टरडे, इट्स नॉट देयर टूडे, एंड दिस विल इंक्रीजिंगली हैपन. आपने एक ऑर्डर ले भी लिया, यू स्टार्टेड वर्क एंड देन योर फैक्ट्री गॉट सील्ड बिकॉज वन वर्कर गॉट कोविड एंड सो देन योर होल कंटेक्स्ट चेंजेस. सो वॉलेटिलिटी इज अ पार्ट ऑफ आवर लाइफ, वी कैन नॉट एस्केप वॉलेटिलिटी. आज है कल नहीं है. अनसर्टनिटी भी ये है कि मालूम ही नहीं कि क्या है. वी डोंट इवन नो व्हाट इज देयर इन द सिचुएशन. You can take a very simple example that you were talking to a supplier and he was a good supplier for you, and you ring him up and then you find ki that supplier decided to close his business. Usne kaha nahi, ab mere se nahi chal rahi. So that uncertainty is there ki mere supplier bhi mere saath hain, mere labor mere saath hain ki nahi hain. To uncertainty hai. To volatility bhi hai, uncertainty hai. Fir complexity hai. Abhi Raj ne aapko bataya ki सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ बोल रही है, स्टेट गवर्नमेंट कुछ बोल रही है, लोकल नोएडा का डीएम कुछ बोल रहा है, लोकल पुलिस कुछ बोल रही है, एंड लोकल आरडब्ल्यूए भी अपने कुछ नए नए रूल्स निकाल रही है अपने काम करने के. तो आपकी ये कॉम्प्लेक्स सिचुएशन हो गई. आप कह रहे हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का सेक्रेटरी अगर परमिशन दे रहा है तो ये ठीक हो गया. तो आपको पता चलता है, नहीं नहीं, आप वेट करिए स्टेट गवर्नमेंट के. तो दो दिन बाद स्टेट गवर्नमेंट का लंबा सा नोटिस आता है, उसके बाद वो डीएम आपको बोलता है, नहीं नहीं मैं पोर्टल बना रहा हूं, उसके बाद आप लोग शुरू करिएगा. फिर पोर्टल बनाने के बाद कहता है, नहीं आप फिजिकल फॉर्म आके जमा करिए. सो दिस इज द कॉम्प्लेक्सिटी विच इज देयर ऑन द गवर्नमेंट साइड, एंड देयर आर ऑल अदर कॉम्प्लेक्सिटीज आल्सो जब आप अपनी बिजनेस शुरू करेंगे. एंड एम्बिग्युटी इज टोटल लैक ऑफ क्लैरिटी ऑन द सिचुएशन. तो ये जो कोविड की वजह से जो अभी एनवायरमेंट बना है हम सब लोगों के लिए, including all of us, we are in a volatile, uncertain, complexity and ambiguity environment. और उस समय हम जो normal strategies हम करते थे वो नहीं कर सकते हैं. तो सबसे पहले आपका building block जो है, I am giving you something which you are not going to find in a book. This is based out of our research with our own customers. We have a consulting company, so हम customers को consult करते हैं, उनको diagnose करते हैं, उनको grow करते हैं, तीन तीन चार चार साल के रिश्ते रखते हैं उनके साथ to grow them. So on the basis of that, plus I am member of so many groups, तो मैं उसके basis पे आपको कह रहा हूँ कि सबसे पहले business as usual, BAU situation नहीं रहने वाली है. Don't try to do business as usual. सबसे पहले अपना risk assessment individual तरीके से करिए. मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ. हमारे एक क्लाइंट थे, तो वो सालों साल एक प्रोडक्ट बनाते थे हैंडीक्राफ्ट सेक्टर में, और वो एक इटली में उनका बड़ा स्ट्रॉन्ग क्लाइंट था, और उनको 20 साल से वो ही वॉज डूइंग बिजनेस इन अ वंडरफुल वे. नाउ दैट क्लाइंट क्लोज डाउन. नाउ उस एसएमई की कंटेक्स्ट इज वेरी डिफरेंट देन समबडी हुज क्लाइंट इज वॉन्टिंग कि हाँ यार मैं
चाइना से शिफ्ट कर रहा हूँ, सो आई मे वॉन्ट टू कम टू यू एंड कैन यू सपोर्ट मी इन इंडिया। देखिए इन दोनों कंपनीज के लिए जो इंडिविजुअल कंटेक्स्ट है वो डिफरेंट बन जाता है, सो प्लीज अंडरस्टैंड योर इंडिविजुअल रिस्क। आपके स्ट्रेटेजिक रिस्क क्या है, आपके क्लाइंट का रिस्क क्या है, आपका रिस्क मत अभी सोचिए, अपने आपके क्लाइंट का रिस्क सोचिए, आपके क्लाइंट के एनवायरनमेंट के बारे में सोचिए, व्हाट इज द रिस्क दैट ही इज हैविंग, दैट विल बी द रिस्क व्हिच यू विल आल्सो हैव। फोकस ऑन योर मार्केट्स, देन यू विल फाइंड, चलो मार्केट आपका हो गया एंड देन यू कम टू अ टैक्टिकल रिस्क कि आपकी सारी लेबर चले गई बनारस या गोरखपुर चले गई, अब आपको लेबर नहीं मिल रही काम करने के लिए, लेबर मिल रही है तो वो स्किल्ड लेबर नहीं मिल रही है, वो गलतियां कर रहे हैं, आपके क्वालिटी सिस्टम्स फॉल इन नहीं हो रहे हैं, आपका खर्चा डबल हो रहा है, देन देयर आर ऑपरेशनल रिस्क, स्पेशली जो आपकी लिक्विडिटी है कि आप इस समय लोन आपको करेक्ट मिल पाता है कि नहीं मिल पाता है। तो वन शुड रिकॉग्नाइज दैट इस पीरियड में, हालांकि इट्स अ शॉर्ट पीरियड ऑफ जस्ट लेस देन 2 months, बट मे बी यू हैव लॉस्ट सम स्ट्रेंथ इन दिस 2 month पीरियड एंड देयरफॉर बिजनेस इज नॉट एज यूजुअल। और मैं सिर्फ कंसल्टेंट नहीं हूं, मैं अपनी भी कंपनी चला रहा हूं, मेरे पास 32 एम्प्लॉयज हैं, मैं एविएशन सेक्टर में मैं डोमिनेंट प्लेयर हूं, हमें अपनी कंपनी का 70% टर्नओवर एविएशन सेक्टर से आता था और अब एविएशन सेक्टर ने कह दिया कि अगर हम जुलाई अगस्त से जब से खुल भी गए तो उसके बाद हमें आपकी सर्विस का कम से कम 1 साल के लिए जरूरत नहीं होगी, तो मेरा समझो पूरा टर्नओवर जीरो हो गया। तो व्हेन आई एम सेइंग दिस, I am not saying this as a consultant. I am saying this as a fellow MSME, and that is the huge benefit which you are going to get. I am doing this for myself also, and I am suggesting this to all of you. So, आप लोग अपनी individual risk assessment कर लीजिए. Next, जो है, जो building block आपके लिए है, वो है कि आप naturally इस समय firefighting करेंगे. बट आप फुल फोकस फायर फाइटिंग पे मत करिए, ये आपको कहीं किसी किताब में नहीं मिलेगा, ये मैंने आपको बताया है। आप 2 team अप्रोच बनाइए, एक पार्ट मालिक का और एक टीम वर्क करेगी फायर फाइटिंग पे, और एक पार्ट ऑफ मालिक और एक टीम वर्क करेगी 2 साल बाद के लिए, क्योंकि 2 साल बाद ही मार्केट्स रियली फुल्ली नॉर्मली स्टेबलाइज होंगे, और तब जब मार्केट फुल्ली तैयार होंगे और आप तब तक फायर फाइटिंग ही कर रहे हैं तो आप उस मार्केट के लिए तैयार नहीं रहेंगे। सो माय आइडिया इज टू एनेबल यू इन सच अ मैनर दैट यू शुड बी एबल टू, नंबर 1, फायर फाइट। ऑब्वियसली अगर घर में आग लगी है तो फायर फाइटिंग करेंगे ही, बट हम 2 साल तक फायर फाइटिंग ही ना करते रहे, हम 2 साल के आगे की तैयारी भी आज हम बनाना शुरू कर दें। डोंट मेक इन्वेस्टमेंट्स ऑफकोर्स, कंजर्व कैश, बट माई पर्सपेक्टिव इज टू गाइड यू टू बी अवेयर ऑफ द recovery when it happens. Maybe in your case it might happen in 1.5 years, maybe in some cases it might happen in 1 year, maybe in some cases it might happen in even 8 months, but be ready for the recovery before it happens. That will give you advantage as compared to your competitors if you adopt this 2-team approach. And if some of you are older SMEs jisme ki second generation bhi team hai, to aap firefighting pe lagiye, bete ko 2-team अप्रोच में उसको बोलिए अब अगले 2 साल की तैयारी करो, सब कुछ नॉर्मल हो गया, आप उस पे वर्क करो, डोंट बॉदर अबाउट फायर फाइटिंग, वो मैं कर रहा हूं। दिस काइंड ऑफ अप्रोच विल बी यूजफुल टू यू। थर्ड चीज जो मैं देख रहा हूं अपने क्लाइंट्स में, सब लोग जो हैं, एंड करेक्ट चीज है, हमें कॉस्ट मैनेजमेंट करनी पड़ेगी, हमें अपने कॉस्ट को रिड्यूस करने पड़ेंगे, हमें कॉस्ट रैशनलाइज करने पड़ेंगे, मिनिमाइज करने पड़ेंगे, वेस्ट मैनेजमेंट, वो सब जितने भी थ्योरेटिकल कंसल्टेंट्स हैं वो मूडा वूडा ये सब आपको बताएंगे, यू नीड टू डू ऑल दैट। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कॉस्ट मैनेजमेंट नहीं करना है, पर अगर आप कॉस्ट मैनेजमेंट ही करते रहे तो आपको 2 साल बाद भी एडवांटेज नहीं मिलेगा। तो मैं साथ में सजेस्ट कर रहा हूँ, वॉट यू नीड टू डू इज इनोवेशन मैनेजमेंट। एवरीबडी नोज इनोवेशन, एवरीबडी नोज, बट फ्यू पीपल मे ऑल्सो नो दैट हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए प्रूव किया है एक रिसर्च करके कि इनोवेशन इज द सस्टेनेबल सोर्स ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस। किसी भी फर्म की कॉम्पिटिटिवनेस जो है वो पहले सोचा जाता था कि प्रोडक्टिविटी से बनेगी, और 70-80 में नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल और ये सब बनी बिकॉज द फोकस वॉज ऑन प्रोडक्टिविटी।
फिर जब 82 83 से जब मारुति आई तो मारुति ने वो इन्वर्ट कर दिया और मारुति ने आपको बताया कि सप्लाई चेन मैनेजमेंट इज द सोर्स ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस। अगर मैं सब मारुति सब कुछ खुद बनाती तो मारुति आज उस वैल्यू पे कार नहीं दे पाती, तो उन्होंने सप्लाई चेन मैनेजमेंट का पूरा इनिशिएटिव किया, स्टार्टेड विद मारुति एंड देन दैट बिकेम द इंडस्ट्री स्टैंडर्ड। एंड नाउ 2000s के बाद द सस्टेनेबल सोर्स ऑफ कॉम्पिटिटिव इज नॉट प्रोडक्टिविटी, नॉट सप्लाई चेन मैनेजमेंट, इट इज इनोवेशन। अब इस पे मैं 2 मिनट और स्पेंड करूंगा। इनोवेशन 4 तरह के होते हैं। एक होता है प्रोडक्ट इनोवेशन, कि आप अपने प्रोडक्ट में क्या चेंजेस ला रहे हैं या फंडामेंटल प्रोडक्ट की क्या री इंजीनियरिंग कर रहे हैं दैट इट बिकम्स मोर रेलिवेंट टू द मार्केट। मैंने एक मजाक में एक देखा है, किसी ने विस्की लॉन्च करी है और उसने विस्की के ऊपर लिख दिया है कोरोना प्रूफ, कोरोना वायरस प्रूफ विस्की। मजाक की बात है बट ही हैज एक्चुअली प्रिंटेड दैट, so that may be a very joke, but maybe there are some aspects of your product which you can make and you can innovate that you can lead to product innovation. The next is process innovation, ki aapka kya tarike se material ban raha tha, kitna waste usme ho raha tha, kaise aap apne process ko change karke you may be able to come to a better way of working, and this is a very important part of cost saving also, productivity also. So you do your innovation around the process and you start getting the benefits of cost management in any case. मैं एक आपको एग्जाम्पल देता हूँ। हमने जब नेशनल स्टडी करी थी तो हमने ये देखा कि एक पूना में एक वेंडर है जो साइकिल का रिम को पेंटिंग का कॉन्ट्रैक्ट है उसका, सिंपल उसको बनी बनाई वो शीट मेटल की वो आती है, उसको उसको पेंट करके देना है। तो नॉर्मल प्रोसेस उसका क्या था कि पहले वो आउटर रिम को पेंट करता था, फिर उसको ट्रॉली से उतारता था, फिर उसको हैंगर पे उल्टा डालता था, फिर उसको अंदर से पेंट करता था और फिर उसको उतार के उसको सुखाता था। नाउ हमने उसको जब वर्कशॉप्स में हमने उसको बोला कि आप इनोवेट करिए, तो वहां पे एक वर्कर ने बोला कि साहब मैं अगर एक हुक ऐसा बना दूं कि ये एक ही साइकिल में फ्रंट पे पेंट हो जाएगा, फिर ये पलट जाएगा अपने आप और ये फिर अंदर से पेंट हो जाएगा, तो आपका पेंट की वेस्टेज और लेबर की सेविंग भी हो जाएगी। ये किसी मैनेजर ने नहीं सोचा, ये किसी सुपरवाइजर ने भी नहीं सोचा, ये एक लेबर ने सोचा कि एक हुक बना के उसको इन्वर्ट हो जाएगा, पहले बाहर से पेंट हो जाएगा, नेक्स्ट साइकिल में अंदर से पेंट हो जाएगा, पेंट की कॉस्ट बच जाएगी, लेबर की जो अनलोडिंग एंड लोडिंग वाली कॉस्ट है वो बच जाएगी। सो यू बिकम मोर एफिशिएंट, यू सेव योर पेंट, यू सेव योर लेबर एंड यू बिकम मोर प्रोडक्टिव, योर कैपेसिटी इंक्रीजेस। देखिए इनोवेशन करने से कितने एडवांटेज मिल गए आपको। देन यू कम टू रॉ मटेरियल इनोवेशन। सो आपका प्रोडक्ट इज यूजिंग सर्टन मटेरियल्स। अभी हम एक वेबिनार इसी टाइप का कर रहे थे तो उसमें कुछ एक्सपोर्टर्स थे, तो मैंने उनका एग्जांपल दिया। जैसे आप लैंप बना रहे हैं तो आपको लैंप में नीचे जो है, क्योंकि थोड़ा सा ऊपर बल्ब आएगा तो यू नीड टू कीप अ हैवी बेस। तो आप क्या करते हैं, टिपिकली आप बहुत हैवी मेटल्स यूज करते हैं एंड द मेटल इज कॉस्टलियर। तो अगर आप उस रॉ मटेरियल को इनोवेट करोगे and you use a heavier material which is not so costly as metal, तो आपका product की functionality वही रही but आपको cost saving भी मिल गई। So the third innovation which is very important for all of you is raw material innovation। आपका देखिए जो पुरानी ambassador और fiat होती थी वो metal की होती थी, अब कितना चीजें plastic की बन गई हैं। This is all because of the raw material innovation done by firm, so it became lighter, became cheaper, became water. So raw material innovation people neglect, but it is very important thing. And finally is your business model, ki aap business kis tarike se karte hain with your customer, with your supplier, can you change that business model and that will be a source of competitiveness also for you. To ab jab aap apne decide karenge, ha bhai ek seminar mein pehle bhi suna tha और अभी संजय नागी ने भी ये कह दिया, चलो हम डिसाइड करते हैं यार इनोवेशन करनी है, तो ऐसा कोई जादू की छड़ी नहीं है कि आप सडनली इनोवेटिव बन जाएंगे।
you will have to invest a lot in people training, and more than people training, you will have to invest in a concept called an idea factory. जैसे आपकी factory एक produce करती है, कोई भी चीज produce करती है, तो उसी तरह से आप अपने जब लोगों को बैठाएंगे with social distancing, तो वो ideas generate करेंगे. Suggestion scheme का एक बहुत different variant है ये. हमने कई जगह कराया, including Delhi airport we have. और इसमें से ऐसे ऐसे आइडियाज आए हैं कि इट हैज रिजल्टेड इन ट्रिमेंडस एडवांटेज. सो आइडिया फैक्ट्री इज अ कॉन्सेप्ट व्हिच यू शुड स्टार्ट एस्टैब्लिशिंग इन योर फर्म, एंड दिस विल नॉट ओनली गिव यू करंट गेन, इट विल गिव यू सस्टेनेबल कॉम्पिटिटिव गेन फॉर द फ्यूचर एज वेल. आपकी नेक्स्ट जो ब्लॉक है वो इन हाउस एबिलिटी पे फोकस करते थे हम लोग ज्यादा, और हम नेटवर्क्स में और कॉमन फैसिलिटी सेंटर में कम विश्वास रखते थे, क्योंकि हम समझते थे कि कंट्रोल हमारा बेटर रहेगा, हमारे सीक्रेट्स बाहर नहीं जाएंगे, हम वेंडर पे डिपेंडेंट नहीं होंगे. तो हमने पहले एक और शॉप खोल ली, फिर हमने किसी दूसरे फर्म में अपने अंकल के साथ मिलके हमने एक दूसरी फर्म खोल ली, तीसरी फर्म खोल ली, बट हमने नेटवर्किंग का रियल एडवांटेज नहीं बिल्ड किया, और हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट हमने एंटरप्राइज में एजिलिटी नहीं बिल्ड करी. सो द क्रक्स इज टू बी एबल टू बिल्ड एंटरप्राइज एजिलिटी थ्रू नेटवर्किंग. क्योंकि आप एक प्रोडक्ट बना रहे हैं और आपका फैक्ट्रीज आर ट्यून टू मेकिंग दैट सेम प्रोडक्ट इन सेम वॉल्यूम्स फॉर मल्टीपल शिफ्ट्स, एंड आपका कस्टमर वो ले रहा है. नाउ सडनली एक एग्जाम्पल लेता हूं, महिंद्रा ने एक गाड़ी को बंद कर दिया. अब उसकी जो प्रोडक्ट थी वो उसके टियर वन में बंद हो गई. आप एसएमई हैं, आप टियर टू हैं, आप एक प्लास्टिक का क्लैंप बना रहे हैं, सडनली आपकी वो प्लास्टिक की क्लैंप की रिक्वायरमेंट ही नहीं रही. अब आपको नया प्रोडक्ट बनाना है, और आपने बनाया और आपने टूलिंग वूलिंग करी और फिर आपको ब्रेक इवन मिल रही है इतने टाइम बाद. तो ये एंटरप्राइज में एजिलिटी अगर नहीं रहेगी और एंटरप्राइज सिर्फ एक फिक्स्ड काम कर पाएगा, तो ये आगे आने वाले टाइम में ये आपको बेनिफिट नहीं करेगा. आपको अपने एंटरप्राइज में एजिलिटी बिल्ड करनी है. आप विश्वास नहीं मानेंगे, बोइंग तो एरोप्लेन्स बनाता है, उनकी रॉचेस्टर में फैक्ट्री है यूएसए में, वो मॉर्निंग शिफ्ट में एरोप्लेन के पार्ट्स बनाता है, और इन द आफ्टरनून शिफ्ट He makes dolls parts, गुड़िया, छोटी सी गुड़िया जो है बारबी के लिए, वो डॉल्स के पार्ट्स बनाता है टू टेस्ट हिज एंटरप्राइज एजिलिटी. सो एंटरप्राइज एजिलिटी इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. आप आज ये कर रहे थे और आपने सडनली ब्रेक लगाया और आपने सडनली दूसरी चीज करने लगे, दिस इज कॉल्ड एंटरप्राइज एजिलिटी, एंड आगे आने वाले टाइम में दिस विल बी वेरी मच रिक्वायर्ड, एंड योर नेटवर्क एबिलिटी इज वॉट इज गोइंग टू गिव एडवांटेज. मैं लोकल टाटा का एक एग्जांपल देता हूं. ये नैनो का तो बहुत हाइप हुआ कि नैनो ने बहुत, बट एक्चुअली जो रियल इनोवेशन थी वो थी उनकी एस, जो 1 लाख रुपए में उन्होंने 1.25 लाख रुपए में जो छोटी 1 टनर ट्रक निकाली थी. तो उसमें उन्होंने अपने वेंडर्स के साथ पता कैसे काम किया, उन्होंने कहा कि देखिए ये हमारी जगह है, ये हमारे पैसे हैं, आप हमें एक रेडिएटर बनाइए. Now that was not engaging you as a subcontractor, that was engaging you as a partner in progress. So this is a very important part of building that networked ability. Maybe today jo aapka competitor hai kal aapka collaborator ban sakta hai, uske paas order nahi hai, uske paas plant capacity hai, to aap unke sath collaborate bhi kar sakte hain. Aap facility center based बना सकते हैं गवर्नमेंट से कोऑर्डिनेट करके. एनएसआईसी के पास प्रोग्राम्स हैं, विजय जी बताएंगे आपको इसके बारे में, और नेटवर्क एबिलिटी बिल्ड कर सकते हैं, एजिलिटी बिल्ड कर सकते हैं. ये आगे आने वाले टाइम में बहुत हेल्प करेगा आपको, और ये हम करा चुके हैं कई लोगों को. इट्स नॉट दैट. सबसे मुश्किल पार्ट है जो बिल्डिंग ब्लॉक 5 है कि हम लोग जो हैं इंस्टिंक्टिव बिजनेसमैन है. हम लोगों ने सबने 10,000 रुपए डाले हैं और कई साल पहले हमने शुरू किया है, और अपनी मेहनत और पसीने से हमने एक इंस्टिंक्ट लगा के, कभी कभार पूजा रूम में बैठ के एक आइडिया लगा के हमने
डिसीजंस ली और हमने आज मल्टी करोड़ एंटरप्राइजेस बना लिए। मैं इसको डिनाई नहीं कर रहा हूं, बट मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं इन द टाइम्स अहेड दीज गट डिसीजंस कैन बी कॉस्टली एंड यू विल हैव टू स्टार्ट लर्निंग टू टेक डेटा बेस्ड डिसीजंस। सो डेटा, एक्सटर्नल डेटा, इंटरनल डेटा, ईआरपी डेटा, राजपाल इज एन एक्सपर्ट ऑन ईआरपी, ही विल गाइड यू सम टाइम लेटर। ईआरपी इज अ वेरी इंपॉर्टेंट एलिमेंट टू गेट द डेटा ऑफ प्राइस। यू नीड टू गेट योर मार्केट डेटा, यू नीड टू गेट योर बिहेवियर डेटा, यू नीड टू गेट योर कस्टमर सेटिस्फेक्शन डेटा, यू नीड टू सी व्हाट इज द ट्रेंड्स मूविंग। अभी एक क्लाइंट आया हमारे पास कि साहब टीवीएस हमें कह रहा है कि आपको ऑर्डर तो हम दे देंगे बट आपको प्राइसेस 10% रिड्यूस करनी पड़ेंगी और एल्यूमिनियम की प्राइसेस टिपिकली 12% पर ईयर या उससे भी ज्यादा बढ़ रही हैं। तो अगर 12% की रॉ मटेरियल प्राइस बढ़ रही है, कितनी एफिशिएंसी करूंगा कि मैं ये 10% की कॉस्ट रिडक्शन दे पाऊंगा? तो उसके पास डेटा था, एटलीस्ट ही न्यू हिज प्रॉब्लम, ही डिडंट जस्ट डू इट एज इट इज। सो यू नीड टू स्टार्ट टेकिंग डेटा बेस्ड डिसीजंस। आई एम श्योर सम ऑफ यू हैव हर्ड दिस बिफोर एंड यू स्टार्टेड इट ऑलरेडी एंड इफ यू आर डूइंग इट, इट्स वेरी गुड। But if you are not doing it, please start putting systems into sometimes simple Excel se bhi ho jayega. Not necessary that you use a very strong statistical calculator, but hum log data modeling karke aapko bata sakte hain. Ek humne ek baar ye bhi kiya tha ki sab log collectively nahi afford kar sakte, but sab log ek monthly us pe kaam dein to इकट्ठे हम पूरी इंडस्ट्री को, हम इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री में आईमा के थ्रू वर्क कर रहे हैं, हम गाइड कर देते हैं कि भाई ये आपका हो गया, ये आपके ट्रेंड्स हो गए, ये आपके डेटा हो गया, अब आप इसको काम कर लीजिए एंड वी गेट आल्सो। तो एक विन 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 बन गई है सबके लिए। तो इस टाइप का आप लेस हंच बेस्ड डिसीजंस बनाइए। एक और साइकोलॉजी मैंने अपने क्लाइंट्स में देखी कि वो सोच रहे हैं यार अब इस लाइन में मार्जिन नहीं रहे तो अभी कुछ चलो कुछ और करते हैं। नाउ दैट्स एंटरप्रेन्योरशिप इज वेरी गुड टू डाइवर्सिफाई, बट जब आप डाइवर्सिफाई करेंगे तो आप बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो मैं इस समय नहीं सजेस्ट करूंगा कि हम ये करें। जो हमारा कोर बिजनेस है, जो हमें पैसे बना रहा है, इवन विद इन आवर बिजनेस व्हाट इज आवर कोर बिजनेस व्हिच इज जनरेटिंग अस मनी, दैट शुड बी फोकस्ड ऑन। तो आप ये जो मैट्रिक्स देख रहे हैं, एक आपका एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है, एग्जिस्टिंग मार्केट में है, इसको करिए। इसमें देखिए कि ये आपका कस्टमर आपसे 20% लेता था, आप उसको 25% करिए, डू दिस। आप नया प्रोडक्ट बनाइए, मैंने बात करी प्रोडक्ट इनोवेशन की, उसी मार्केट में दीजिए कस्टमर से, हमारा नया प्रोडक्ट आया है ये, ओके विल टेक फ्रॉम यू। आप एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को नया मार्केट ढूंढिए, अगर आप साउथ इंडिया में नहीं है, अगर आप इंडोनेशिया में नहीं है, अगर आप यूएई में नहीं है, फाइंड अ मार्केट। आजकल ग्लोबलाइजेशन है, हम आपको कनेक्ट कराएंगे डिस्ट्रीब्यूटर से, तो ये करिए। बट नया प्रोडक्ट और नया मार्केट ये इसमें मत करिए। टेंडेंसी होगी, फीलिंग होगी, बट इस समय बहुत हाई रिस्क है, ऑलरेडी जो मार्केट एनवायरनमेंट रिस्क में होता है, हम इसको नहीं सजेस्ट करते हैं। सो दिस इज माय एडवाइस, ऑफ कोर्स इट्स योर चॉइस। सो दिस इज व्हाट वी वांटेड टू गाइड यू ऑन हाउ यू कैन रियली गियर अप योर ऑर्गेनाइजेशंस अराउंड दिस बिजनेस कॉन्टेक्स्ट। आपको बहुत प्रैक्टिकल, बहुत सिंपल 6 doable चीजें हमने बोली हैं और आपने इनको अगर बना देंगे या SMB कनेक्ट इनको बाद में आपको कंपाइल करके ईमेल भी कर सकते हैं, तो आपको एक सिंपल टू-डू लिस्ट मिल जाएगी, आप उसको टिक बॉक्स कर लीजिए, हाँ हमने ये सारी चीजें प्लान कर ली, राइट। आई होप यू हैव बेनिफिटेड विद दिस एंड आई हैंड ओवर द सेशन टू डियर राज पाठक हु विल टेक इट ऑन और मेबी विजय जी विल कम डायरेक्टली। Thanks, Sanjay. And now I will request Shri Vijay Prakash ji to please take over. Hello, everyone. And I trust my screen visible hai sabko. Nagi ji, aap ye confirm kar dijiye. Vijay is visible. So yes. Right. And voice also.
Right. So now I will tell you. First of all, welcome everyone. All 80 plus attendee now, 80 other specific attendee now. Ministry of MSME, as जैसा कि नागी जी ने भी बताया, जैसा भी मार्केट में न्यूज है, बहुत सारे लोग बहुत सारी चीजें बातें कर रहे हैं कि MSME के लिए कुछ पैकेज आने वाला है और उसमें सरकार क्या करने वाली है. वो सब जब आएगा तब आएगा. अभी तक तो अभी एज ऑफ नाउ नथिंग इज देयर वेरी स्पेसिफिक कि कुछ आने वाला है. बट अभी हम लोग क्या क्या चीजें छोटे छोटे इंटरवेंशन के थ्रू कर रहे हैं ये मैं आप लोग को बता सकता हूँ. एक ये बहुत छोटा सा प्रेजेंटेशन है जो ये बताता है कि स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर क्या है इस समय MSME अगर अपने एंड पे कुछ काम करना चाहता है तो. इसमें ये वाला प्रेजेंटेशन मैं शेयर कर सकता हूँ, शायद राज जी अगर चाहे तो सबको भेज भी सकते हैं बाद में. इसमें बेसिकली ये है कि आप लोग इस प्रोसेस को कैसे फॉलो करेंगे. इस आप लोग को अपने हर चीज सैनिटाइज करनी है, आपने सारे डोर्स सैनिटाइज करने हैं, सारे गेट सैनिटाइज करने हैं, इक्विपमेंट्स, वॉशरूम, वॉल्स, सारी चीजें. मैं इसको बहुत तेज इसलिए कर रहा हूँ कि बहुत ज्यादा स्पेसिफिक नहीं है, बहुत सारी चीजें सबको लगभग मालूम है. आपको अपनी सारी चीजें इंक्लूडिंग आपके व्हीकल सब सैनिटाइज करने हैं, ये सारे वर्क मेजर चल रहे हैं. आपको सारी अपने जगह थर्मल स्कैनिंग, जो भी MHA की गाइडलाइंस है वो सारी चीजें करनी है, हैंड सैनिटाइजर लगाने हैं हर एक केबिन के बाहर, सारे डोर्स खुले रखने हैं, ओपन में कोई स्पिटिंग नहीं कर सकता है. ये सारी चीजें आगे बढ़ रही हैं. प्लस इसके बाद हमें सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करना है. अपने जैसे अगर कोई छोटी मशीन, कोई यूनिट है जिसके पास मशीन है तो मशीन के बीचों भी डिस्टेंस करें. सबको, सारे अपने एम्प्लॉयज को मेडिकल फैसिलिटी देनी है, उनको ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी देनी है विद सोशल डिस्टेंसिंग. फिर आपके जो है अपने वर्कर्स को आपको सारे कंटिन्यूसली उनको मास्क चाहिए, उनको उनके बीच में गैप चाहिए. फिर एक और सरकार का वो है कि आरोग्य सेतु ऐप आप लोड करें. इसके बाद अगर कोई भी वर्कर किसी भी टाइम पर, अब ये स्क्रीन में अभी परमानेंटली इसको लगा कर रखता हूँ कि जिसको ये नंबर और ये ईमेल आईडी नोट करना हो वो नोट कर सकता है. इसका मेन चीज ये कि अगर कोई वर्कर को सिम्टम हो किसी भी तरह का तो आप इमीडिएटली डायरेक्टर डॉक्टर से कांटेक्ट करें और रजिस्टर्ड कोविड सेंटर पे बताएं, जिसमें MHA की गाइडलाइंस वगैरह वो भी देख सकते हैं. और साथ में मैं लेटेस्ट एक चीज आपको सबको ये बताना चाहता हूँ कि NSIC का स्पेशल COVID-19 सेल @NSIC.co.in इस ईमेल आईडी पर हमारा एक कोविड सेल है जो MSME को सपोर्ट करता है किसी भी तरह से. फॉर एग्जाम्पल, जैसे एक इंक्वायरी हमारे पास आई थी कि एक मैन्युफैक्चर है, उसने 31 मार्च से कुछ माल बनाकर रखा हुआ, उसको परमिशन नहीं मिल रही थी जाने की, जबकि वो ओपन जनरल लाइसेंस का माल था, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं थी. बिकॉज ऑफ लॉकडाउन, बिकॉज ऑफ बहुत सारे लोग बहुत सारे नियम बना रहे हैं, नियम बता रहे हैं, जिसकी वजह से किसी को ये नहीं समझ में आ रहा है कि हाउ टू एक्सपोर्ट, हाउ टू गेट ऑल दीज परमिशन. सो इन दैट केस अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो इस ईमेल आईडी पर अपने कुछ डॉक्यूमेंट के साथ इंफॉर्मेशन दे दें, अपने नंबर्स के साथ. मैं उनको कांटेक्ट कर सकता हूँ, हमारे डिफरेंट डिफरेंट जो हेड्स हैं, अगर उनको जो जिसके सेक्शन का होगा उसके पास चला जाएगा. एक्सपोर्ट से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो मेरे पास आ जाती है. तो अब जैसे उसके लिए फिर हम लोगों ने जो मैं आपको केस बता रहा था पहले, उसको हमने DGFT से बात की और उनको एक स्पेशल परमिशन मिली कि जी आप इस चीज को एक्सपोर्ट कर सकते हैं और आपको किस से कांटेक्ट करना है, कौन सा फॉरवर्डर इस समय काम कर रहा है, क्योंकि सब लोग लिमिटेड थे तो सारी इंफॉर्मेशन सबके पास नहीं होती थी. तो हम लोगों ने ये चीज करवाई. प्लस आज की स्टेज में जो हमारा छोटा इंटरवेंशन है वो एक ये है कि हमारे जितने भी MSME के और NSIC के जितने भी टूल रूम्स हैं, जितने ट्रेनिंग सेंटर हैं, वो जॉब वर्क एक्सेप्ट कर रहे हैं बहुत तेजी के साथ. छोटे छोटे जॉब वर्क भी एक्सेप्ट कर रहे हैं. अब अगर एक छोटी कंपनी है जिसके पास आज की डेट में लेबर अवेलेबल नहीं है या उनको बट उनके पास ऑर्डर है और वो ये चाहते हैं कि हम इसको आगे कैसे करें, उनको कस्टमर भी यूज नहीं करना है टिल टाइम सिचुएशन गेट्स नॉर्मल, आपको बिना लेबर के या वेल लेस लेबर के साथ भी आपको अगर ज्यादा प्रोडक्शन निकालना है, आप हमारे यहाँ आके बहुत ही लिमिटेड चार्जेस पे, मतलब यू वोंट इमेजिन, किसी को ये नहीं आएगा कि हम लोग इतने कम पे कैसे काम करते हैं. हमारा मार्जिन किसी किसी केस में 0.25% भी होता है, विच इज नेग्लिजिबल. आप 10-20 रुपए, 50 रुपए घंटे के हिसाब से हमारी हाई एंड लेथ मशीन चला सकते हैं, उसमें अपना माल बनवा सकते हैं, खुद भी बना सकते हैं आके. ये सारा चीजें हो रहा है. आपको NSIC की जो वेबसाइट है उस पर आप जाके आप हमारे हर ट्रेनिंग सेंटर की डिटेल ले सकते हैं,
मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई की वेबसाइट पे जाके मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के टूल रूम की ले सकते हैं डिटेल, और आप कहीं भी ये जाके संपर्क कर सकते हैं। अभी हम लोग लेटेस्ट और क्या चीज़ हम इंटरवेंशन कर रहे हैं, आई एम सॉरी, मैं पहले सबसे पहले कोविड आईटी सेल का बता दूं। इस आईटी सेल में या इस कोविड की जो हमारी सेल है जिसमें हम कोविड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम करें एमएसएमई को आ रही है उसका हेल्प करते हैं, तो इसमें आप कुछ भी चीज़ हमें बता सकते हैं। आपको रॉ मटेरियल में प्रॉब्लम आ रही है, हम आपकी सपोर्ट करेंगे। आपको फाइनेंस में प्रॉब्लम आ रही है, हम आपको सपोर्ट करेंगे। आपको प्रोडक्शन में प्रॉब्लम आ रही है या आपको किसी लोकल एडमिनिस्ट्रेशन से कोई अप्रूवल या सर्टिफिकेट लेने में कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो हम हर चीज़ में आपकी मदद करेंगे। और इसके बाद हम लोग अभी क्या कर रहे हैं, जो हम छोटे छोटे इंटरवेंशन और हम क्या कर रहे हैं कि IITs जितने हैं वहाँ पर उन लोग प्रोडक्ट इनोवेशन कर रहे हैं, उन प्रोडक्ट इनोवेशन के बाद उसको प्रोडक्शन करके अगर मार्केट में लाना है तो हम उनकी कमर्शलाइज करने के लिए अभी IIT कानपुर से टाई अप किया है हम लोगों ने। तो अगर आज का सिचुएशन क्या है कि बहुत सारे ऐसे स्ट्रीम हैं जैसे हैंडीक्राफ्ट है, जैसे होम टेक्सटाइल है, जो एक्सपोर्ट में थे, उनको ये नागी साहब के भी नॉलेज के हिसाब से आप अगर देखें तो उनको ये मालूम होना चाहिए कि आगे ये अभी फिलहाल ये नहीं चलने वाला है, बहुत आसानी से बहुत ज़्यादा आपको ऑर्डर नहीं मिलेगा। तो आपको जो प्रोडक्ट इनोवेशन या डाइवर्सिफाइड, अगर आप गारमेंट का काम कर रहे हैं तो क्या आप मास्क बना सकते हैं, क्या PPE किट बना सकते हैं, उसके लिए क्या सर्टिफिकेट चाहिए, कैसे सर्टिफाई होगा आपका प्रोडक्ट, कहाँ से आपको बायर मिलेगा, ये सारी चीज़ें हम लोग सपोर्ट कर रहे हैं। तो जो जो लोग प्रोडक्शन कैपेसिटी रखते हैं कि वो ये बना सकते हैं, कोई प्रोडक्शन कैपेसिटी रखता है कि वो वेंटिलेटर बना सकता है या बेड्स बना सकता है, इस तरह की चीज़ें हैं। ये सारी चीज़ें जो हमारे इंडिजिनस प्रोडक्ट जो हैं, क्योंकि हमें चाइना से इम्पोर्ट भी कम करना है, ये हमारी एजेंडा में है या ये हमारे सेंटिमेंट्स में है, और जितना इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूट हम कर पाएंगे इस टाइम पे मेडिकल को, उतना हमारे अपने कंट्री की इकोनॉमी के लिए अच्छा होगा, और पर्टिकुलर उन छोटी छोटी यूनिट्स के लिए अच्छा होगा जिनके पास सब कुछ है एक्सेप्ट करंटली जो हमारे पास ऑर्डर है वो नहीं अवेलेबल। तो हम लोग इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं। आप इसके लिए स्पेशल मैंने अपना नंबर भी दिया हुआ, आप चाहे तो मुझे व्हाट्सएप से मोबाइल डायरेक्टली संपर्क कर सकते हैं और इस वाले ईमेल आईडी पे कर सकते हैं। आप चाहे तो मेरा नाम जो है vijayaprakash@nsic.co.in, इस ईमेल आईडी पर भी आप ईमेल भेज सकते हैं। और इसके बाद हमारे यहाँ आपके और किसी, जैसे आपको एक तो मैंने बताया कोविड सेल में आप कंप्लेंट कर सकते हैं। अभी ये हमारी कल एक इंटरनल मीटिंग हुई है, मैं आपको अभी बता सकता हूँ कि एक बड़ी वेबसाइट, बड़ा पोर्टल जिसमें एमएसएमई को जितनी भी तरह की परेशानी है सारी परेशानियों का हल करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई भी एक बड़ा पोर्टल लॉन्च कर रहा है, दैट इज कॉल्ड चैंपियंस। अब वो उसका URL क्या होगा वो अभी आने वाला है, अब मेरे हिसाब से वो संडे को लॉन्च करेंगे, हमारे यहाँ मंत्री जी करेंगे या हमारे सेक्रेटरी साहब करेंगे। तो जब वो लॉन्च होगा तो वो पूरा एक फुल फ्लेज्ड पोर्टल ओनली डेडिकेटेड टू MSME प्रॉब्लम सेल एज अ प्रॉब्लम सेल, और उसमें प्रॉब्लम सेल अलग अलग लेवल पर उसकी सारी चेकिंग होगी। अगर लास्ट में जाके नहीं अगर सॉल्व होता है तो भी जाके वो सेक्रेटरी MSME के पास तक पहुंचेगा, और अगर उसके बाद जरूरत पड़ी तो आगे भी जाएगा। सेक्रेटरी MSME इज दैट मीन्स मिनिस्टर हिमसेल्फ, तो अगर मंत्री जी खुद फॉलो कर रहे हैं और नीचे से सारे लोग हैं ग्राउंड लेवल पे, तो सबसे पहले उसमें फिल्ट्रेशन कुछ इस तरह से की जा रही है कि जो अगर आपने कंप्लेंट की, अगर आप ये कहते हैं कि मुझे एक्सपोर्ट में कंप्लेंट है, मुझे एक्सपोर्ट में समझ नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं, तो MSME की जो एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन सेंटर है या NSIC का एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन सेंटर है, NSIC वाली वो इंक्वायरी मेरे पास आएगी। एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन में अगर MSME मिनिस्ट्री में है तो वो उनकी डेस्क में जाएगी, बट ये इन्फॉर्मेशन इन दोनों डेस्क पर पहुँच जाएगी। जो उनकी सपोर्ट कर पाएगा वो ऑनलाइन उसको बताएगा कि ये इंक्वायरी क्लोज हो गई या ये कंप्लेंट क्लोज हो गई या नहीं हुई, क्लोज हुई तो क्या सोल्यूशन हुआ। अगर वो क्लोज होके उस पर ग्रीन बटन नहीं है, दैट मीन्स इंक्वायरी ओपन है, और एक सर्टेन टाइम के बाद में भी अनदर 6 डेज के बाद वो हमारे हायर अप्स के पास वो लिंक होने लगेगा कि ये प्रॉब्लम आई थी जो अभी तक सॉल्व नहीं हुई। तो इस तरह का एक बैकएंड पे बड़ा अच्छा ऑपरेशन किया जा रहा है जो सब कुछ ऑनलाइन हो और चीजें। फिर इसके बाद हमारा एक ऑलरेडी एक MSME का पोर्टल चल रहा है, दैट इज कॉल्ड समाधान पोर्टल। उसमें आपकी पहले भी बहुत सारी जो समस्या पुरानी थी वो सारी चीज़ें उसमें सॉल्व की जाने की कोशिश करी जाती थी, बट उस चीज़ को एक हाई एंड तरीके से एक क्या बोलते हैं उसको, अकाउंटेबिलिटी के साथ की, जिसमें एक एक स्टेज पे सबकी अकाउंटेबिलिटी, उसी के लिए पूरा नया ऑनलाइन फुल फ्लेज पोर्टल लॉन्च होने वाला है, मीन्स विद बेस्ट ऑफ माई इन्फॉर्मेशन ऑन संडे।
इसके अलावा हम आपको ये बता सकते हैं कि एनएसआईसी वैसे भी हमारे पास जितने मेंबर्स हैं उनको हम ड्यूरिंग कोविड बिफोर कोविड हम उनको हर तरह से सपोर्ट कर रहे थे और कर रहे हैं। अगर कोई भी चाहे तो किसी भी समय, मतलब वी नॉर्मली क्लेम्स दैट 24/7 वी आर वर्किंग, तो आप लोग जब चाहे तब भी हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं किसी भी तरह की समस्या हो, और वी आर रेडी। Thank you very much. Thank you, Vijay Prakash ji, and for giving so much of information, and particularly the most important is your contact details, so that any entrepreneur who is facing any problem is able to, you know, contact you. And knowing you, Sanjay and me, and even Sandeepan have been interacting with you. We have been on MSME seminars earlier. You are always willing to support entrepreneurs a lot. And meanwhile, we will start the question session open for all participants. Any questions, please put there quickly so that we can take up the questions. Any questions? Or there is this Gandhiji entered this late, so he has requested. Kunal Singhal has a question. Kunal Singhal wants to. Just let me see. There is Amitabh. He is asking, how can NSIC help me in finance? Vijay Prakash ji. Sir, मैं तो इनको ये कह सकता हूँ क्योंकि specific जो भी finance की problem है वो मुझे, मेरा email ID है vijayprakash@nsic.co.in, वो मुझे contact करें, क्योंकि finance अगर ऐसे हम माने तो ये बहुत बड़ा wide term है। उनको जो भी स्पेसिफिक प्रॉब्लम है वो मुझे कांटेक्ट कर लें और मैं उनको सही जगह भेज दूंगा या मैं खुद ही सॉल्व कर दूंगा। ओके, कुणाल सिंघल हैज अ क्वेश्चन, इज देयर एनी स्पेशल एफर्ट्स टू रिवाइव एमएसएमई इंडस्ट्री, पर्टिकुलरली इन हरियाणा? हरियाणा में नहीं सर, ये तो पूरे देश के लिए किया जा रहा है। और इसमें जो है, जैसे अभी तीन महीने का मॉनिटोरियम पीरियड था कि आपको इंटरेस्ट नहीं दिया जाएगा, नहीं रादर वो डिफर्ड इंटरेस्ट था, तो उसे 6 मंथ्स किया जा रहा है। बट सेम टाइम अभी शायद इस पर भी विचार हो रहा है कि क्या ऐसा हो सकता है कि 3 महीने का इंटरेस्ट को बिल्कुल ही वेव ऑफ किया जाए, बट इस पर विचार हो रहा है। आई डोंट नो कि क्या निकलेगा रिजल्ट, बट ये जो एमएसएमई का पैकेज जिसको लॉन्ग अवेटेड है, इसमें शायद इस तरह की चीज़ों को हैंडल किया जाएगा। बट डेफिनेटली सारे एफर्ट एमएसएमई को बचाने के लिए और एमएसएमई को रादर प्रॉस्पर करने के लिए किए जा रहे हैं। हमारे पास एक अपॉर्चुनिटी है कि हम चाइना के बहुत सारी चीज़ें रिप्लेस करना चाहते हैं। जैसे अभी मैं कोई बहुत छोटा सा एग्जांपल बताऊं कि जो हमारे यहाँ जितने भी हम डिस्पेंसर में पंप्स इस्तेमाल करते हैं, ऊपर जो उसमें छोटे छोटे पंप लगे होते हैं जो डिस्पेंसर के ऊपर, अभी तो मेरे पास कोई है नहीं वरना मैं दिखा सकता था, वो डिस्पेंसर के ऊपर जो पंप है वो इंडिया में बहुत कम बनाए जाते हैं, बहुत ही एक आध फैक्ट्री है। अगर उसकी कोई है, सबके पास इस समय बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है जो हम उसको काम कर सकें। और इस तरह की चीज़ें हैं जो हमारे पास अवेलेबल है, तो आई डोंट थिंक कि किसी स्पेशल हरियाणा के लिए, वो सारे देश के लिए किया। ओके, वीना गुप्ता वांट्स टू नो इफ देयर इज एनी स्पोर्ट्स फॉर वुमेन एंटरप्रेन्योर्स हु आर यू नो प्रोड्यूसिंग पीपीई एंड अदर किट्स। यस, वुमेन एंटरप्रेन्योर के लिए भारत सरकार की जो पब्लिक प्रोक्योरमेंट पॉलिसी है उसमें वुमेन एंटरप्रेन्योर का 3% रिजर्वेशन है गवर्नमेंट के सभी ऑर्डर में। अगर गवर्नमेंट की प्रोक्योरमेंट 5 लाख करोड़ की थी पिछले फाइनेंशियल ईयर की, उसका 3% आप जोड़ लीजिए तो करीब 15,000 करोड़ का बिजनेस इज ओनली रिजर्व फॉर वुमेन। एंड ट्रस्ट मी, देयर आर लेस देन मे बी 1% ऑफ दैट इज ऑलरेडी, से इट्स ऑलरेडी टेकन। सो देयर इज अ स्कोप कि वुमेन एंटरप्रेन्योर जो है वो तुरंत रजिस्टर अपने आप को आगे लाएं और बताएं कि हम, ये हमारी कंपनी वुमेन एंटरप्रेन्योर है, 3% गवर्नमेंट का बिजनेस उनके लिए रजिस्टर्ड है, उनके लिए रिजर्व है, जैसे 4% SC ST एंटरप्रेन्योर के रिजर्व है और जैसे 25% गवर्नमेंट की सारी प्रोक्योरमेंट का एमएसएमई के लिए रजिस्टर्ड है।
रिजल्ट तो यस है, अगर उनको कोई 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 प्रॉब्लम आ रही है तो प्लीज मुझे ईमेल भेजें, विजय प्रकाश vijaypraksh@nsic.co.in या मेरे फोन पर मुझे व्हाट्सएप जो अभी में तो रजिस्टर कर ही ले, लेकिन रजिस्टर इन जेम्स एनी केस वो थोड़ा और बता दीजिए आप। जी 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 कुणाल सिंगल वांट्स टू नो ये जो आपकी स्कीम है फॉर कोविड एंड दिस जो भी, तो वो सिर्फ मैन्युफैक्चरर्स के लिए है या बिजनेस एंटरप्राइजेस जो है उनके लिए भी है? नहीं, हमारी सारी स्कीम, हमारी एनएसआईसी की सारी स्कीम्स होती हैं मैन्युफैक्चरर और सर्विस प्रोवाइडर दोनों के लिए, ट्रेडर के लिए नहीं होती हैं। बट अगर वो ट्रेडर नहीं है और वो किसी तरह की सर्विस प्रोवाइडर है तो डेफिनेटली होती है वो, अगर उनका उद्योग आधार में रजिस्ट्रेशन उन्होंने कराया हुआ है तो यस ये उनके लिए एप्लीकेबल। वुमेन एंटरप्रेन्योर्स की एमएसएमई स्कीम्स, बिकॉज देयर आर नंबर ऑफ वुमेन एंटरप्रेन्योर्स प्रेजेंटली इन दिस चैट रूम एंड द पार्टिसिपेंट्स, सो दे अनदर वुमेन श्रुति अग्रवाल वांट्स टू नो इज देयर एनी स्पेशल स्कीम्स फॉर वुमेन एंटरप्रेन्योर्स फ्रॉम एमएसएमई और एनएसआईसी? नहीं, स्पेशल स्कीम तो यही है कि उनको जो भी भारत सरकार के प्रोक्योरमेंट है उसमें 3% का रिजर्वेशन है, which is significant amount, 15,000 करोड़ का business is there for taking, and उसमें 1% भी अभी तक नहीं लिया हुआ है लोगों ने। और अगर special women entrepreneur के लिए जैसे exhibition वगैरह में होता है, exhibition participation में उनको women को normal उससे थोड़ी ज़्यादा subsidy मिलती है, उसके लिए वो NSIC की website पे चले जाएं, उनको दिख जाएगा सारी चीज़ें हम क्या चीज़ कर रहे हैं। बट स्पेसिफिक अगर कोई वैसे मान लें कि वुमेन एंटरप्रेन्योर के लिए स्कीम है उस नाम से बिल्कुल नहीं है, बट बहुत सारी फैसिलिटी ऑलरेडी अवेलेबल। चांदना दास एक मैडम है, ये पूछ रही है कि उनका ऑलरेडी एक स्किल सेंटर है, उसको पीपी मेकिंग सेंटर बनाना चाह रहे हैं वो, सो दैट ज्यादा लोग सीख सके और काम कर सके, तो उसमें कैसे वो कन्वर्ट कर सकते हैं? सर उसके लिए हमारे टेक्निकल सेंटर जो यहाँ पे पीपी किट वगैरह ये लोग अपना बनवा रहे हैं, तो वो आपको उस तरह से गाइड कर सकते हैं। अगर वो चाहें तो मुझे ईमेल भेज दें, मैं उनको राइट ईमेल भेज दें या मुझे व्हाट्सएप कर दें, मैं उनको राइट आदमी से कनेक्ट कर देता हूँ कि पीपी किट के लिए सर्टिफिकेशन कहाँ कहाँ चाहिए होता है और उनको उस तरह का रॉ मटेरियल कहाँ से मिलता है उनके उनके नियर बाई एरिया से जहाँ भी हो। मैं एक पॉइंट इसमें सप्लीमेंट करना चाहता हूं कि एक हमारे क्लाइंट है एनआरटीसी। संजय भाई आपके लिए क्वेश्चन है, फिर ले लेते हैं उसको पहले आपके लिए क्वेश्चन। श्योर। ये है पवन स्वामी है, आई एम पवन एंड आई एम इनटू डोमेस्टिक गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग नाउ सिंस सो इज डिफिकल्ट टाइम्स फॉर गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग ही सेज, सो व्हाट इज द टिप्स फॉर surviving these difficult times? I think garment people are the people who can easily shift to PPE because unko to stitching aur kapde ka ek competency hai, and PPE ki to unlimited demand in various kinds of PPEs rehne wali hai for a long time to come. Aur agar aapko isme the best way is and this answers the previous question also. एक ऑर्गेनाइजेशन है डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की, इट इज कॉल्ड एनआरडीसी, नेशनल रिसर्च डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन। उन्होंने 150 पेज की किताब निकाल रखी ऑफ द लोकल टेक्नोलॉजीज व्हिच हैव बीन डेवलप्ड बाय वेरियस पीपल, चाहे आईआईटी ने बनाई हो, चाहे किसी स्कॉलर ने बनाई हो, जो भी है, एंड इट इंक्लूड्स मेनी काइंड ऑफ पीपीईज आल्सो, ग्लव्स आल्सो, ऑल दैट। तो उसको आप एनआरडीसी आपको लाइसेंस दे देगा, और जब एनआरडीसी के लाइसेंस से आप बनाएंगे तो आपको कोई भी प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन की इसकी कोई चिंता करने की जरूरत ही नहीं है। और उसके बाद पीपी बना के ये लोकल दिल्ली में ही एक इनमास करके एक हॉस्पिटल है डीआरडीओ का इनमास, वो आपको अप्रूवल दे देगा, आप उनको 5 किट आपको भेजने पड़ेंगे, एक बार वो आपकी अप्रूवल आ गई, टाइप अप्रूवल होती है, उसके बाद आप लॉन्च करिए इसको। अभी मेरे एक, मैं ये तो नहीं कह सकता क्लाइंट क्योंकि वो मैं उनके मेंटर हूँ, तो अपना स्टेक होता है जिस मेंटरशिप करते हैं, तो दे वर मेकिंग लार्ज साइज क्लोथ्स, जो मतलब जो बहुत हैवी लोग होते हैं उनके लिए डबल साइज के क्लोथ्स बना रहे थे। उन्होंने मेरे से बिल्कुल सही सेम सवाल पूछा, मैंने उनको कनेक्ट करा दिया और अब वो मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, ही इज ऑलरेडी गॉट अप्रूवल ऑफ एनआरडीसी। तो
easy we have. Jason Shahji, sorry. एक चीज मैं इसमें और ऐड कर दूं, जैसे नागी सब एग्जांपल बता रहे थे, वैसे ही हमारा ये आप तो किसी बड़े शहर का बता रहे होंगे, मैं बताता हूँ एक कुशीनगर में एक छोटे से टाउन में एक लड़का था, लड़का है जिसकी छोटी सी माइक्रो यूनिट है, वो बनाना फाइबर से फैब्रिक वगैरह बनाता था, उससे चीजें बनाता था, बट इस टाइम पे क्योंकि उसके पास 300 लेडीज हैं गांव में, सारी मशीनें लगी हुई हैं, उसको कुछ प्रॉब्लम, उसको कुछ काम नहीं आ रहा था, देन इमीडिएटली ही स्टार्टेड पीपीई किट मैन्युफैक्चरिंग उन्हीं 300 मशीनों से। उसको जो लोकल अप्रूवल चाहिए था वो वहाँ के गोरखपुर, जो वहाँ से करीब 50 किलोमीटर दूर है, वहाँ जाके उसने चीफ मेडिकल ऑफिसर को ये अपनी सारी किट सबमिट करी एंड ही हैज गिवन हिम परमिशन कि आप ये पीपीई किट बनाओ और हम खरीदेंगे, और उसने ऑर्डर लेना शुरू कर दिया। सो जरूरी नहीं कि बहुत बड़ी डिपार्टमेंट या अथॉरिटी से अप्रूवल लिया जाए, लोकल लेवल पे अलग अलग लेवल पे अलग अलग तरह से लोग अप्रूवल दे रहे हैं, तो वो सबको अपने एरिया में कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। अगर उसमें किसी को भी कुछ परेशानी आ रही है किसी भी एरिया ऑफ इंडिया में, हमारे 165 ऑफिस हैं, जहां भी जरूरत हो हम उनको वहां कनेक्ट कर सकते हैं। विजय प्रकाश जी एक हैं, तरुण कुमार पांडे ये जानना चाह रहे हैं कि फेस मास्क का एक ऑर्डर था एक्सपोर्ट्स का, बकायदा पेमेंट 100% एडवांस आ चुकी थी, परंतु उतनी देर में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बैन कर दिया एक्सपोर्ट, तो अब क्या सिचुएशन है, क्या वो अब वो डिलीवरी दे सकते हैं? मेरे हिसाब से यस दे सकते हैं, क्योंकि अब तो सब कुछ ओपन हो गया है, एक्सेप्ट बहुत क्रिटिकल चीज जैसे हाइड्रोक्लोरोक्वीन और ये सब चीजें जो शेड्यूल में आ गई हैं, उनको छोड़ करके बाकी चीजों में तो दिया जा सकता है। मास्क में अब हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है इंडिया को कहीं भी। तो इनका एक और क्वेश्चन है कि डिफरेंट जोन्स में मटेरियल सप्लाई की बहुत दिक्कत आ रही है, तो उसमें कोई एनएसआईसी मदद कर सकती है? कई एक्सपोर्टर्स को ऑर्डर्स हैं इन ऑन हैंड, वो एक्सपोर्ट करना चाहते हैं परंतु उनको जो मटेरियल सप्लाई की दिक्कत आ रही है। यस हम लोग रॉ मटेरियल में सपोर्ट करते हैं, तो अगर वो ये वैसे ही चीजें ना बहुत स्पेसिफिक है, उनको जो चीज स्पेसिफिक है वो मुझे ईमेल भेज दें या व्हाट्सएप कर दें, मैं उनकी मैं उनको सपोर्ट करवा दूंगा। लोकल लेवल पे अगर मैं खुद करवाऊंगा यहाँ पर तो मैं खुद ही बता दूंगा क्या हो सकता है। संजय नागी जी आपके लिए एक क्वेश्चन है कि अब इतना मुश्किल है लोगों को दोबारा से एम्प्लॉयमेंट देना या जिस तरह की सिचुएशन रहेगी, तो उस सिचुएशन में स्मॉल इंडस्ट्री वाले क्या इनोवेशन करें, इनोवेटिव आइडिया लगाएं कि अच्छे टेक्नोलॉजी या एक्सपीरियंस लोगों को वो ले सके कम सैलरी में? इसमें शेयर्ड एम्प्लॉयमेंट कंसेप्ट होता है, जैसे कि आपको भी सोशल मीडिया मार्केटिंग करनी है, बट आप एक फुल टाइम बंदा 50,000 रुपए का नहीं ले सकते हैं, तो आप क्या करेंगे? आप एक एजेंसी को कॉन्ट्रैक्ट देंगे, उसको आप फिक्स कर देंगे कि भी मैं 15,000 रुपए महीना दूंगा, तो वो क्या करता है, वो एक एम्प्लॉयमेंट लेके उससे चार लोगों का काम करा देता है, तो उसका भी मार्जिन बन जाता है, आपका भी काम लोअर कॉस्ट पे हो जाता है। तो शेयर्ड एम्प्लॉयमेंट कंसेप्ट इज, हमने एक बार गवर्नमेंट ऑफ नेदरलैंड्स ने मुझे सिलेक्ट किया था एज अ मास्टर ट्रेनर, तो हम इंडियन इंडस्ट्री को ट्रेन कर रहे थे ऑन स्टैंडर्ड्स टू डू बिजनेस विद यूरोप, जैसे आपको इलेक्ट्रिकल में आपको सी मार्किंग चाहिए, तो सब लोगों ने SMEs ने कहा साहब हम यूरोप जाना चाहते हैं, बहुत अच्छे मार्जिन हैं वहाँ पे, तो अब सब तो नहीं अफोर्ड कर सकते कि एक बंदा हम हायर करें एक्सपोर्ट मार्केटिंग के लिए, तो उन 8 यूनिट ने इकट्ठे एक बंदे को हायर किया, वो हमने कनेक्ट कराया, गुंथर नाम था उसका, तो वो जर्मनी में था एंड ही वॉज कलेक्टिवली डेवलपिंग द मार्केट ऑफ दीज 8 पीपल and each one was paying a fee which they was affording and into it he was getting what he wanted. So this is not a very common concept in India, but aap humne isko kar rakha hai, aap isko kariye and you will start gaining with this. एक सेकंड राज जी, इसमें एक टर्म सर होती है, दैट इज कॉल्ड बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग। इसमें भी आप अपने बहुत सारी चीजें, जैसा नागी साहब ये बता रहे थे कि शेयर्ड एम्प्लॉय करके हो सकता है, शेयर्ड एम्प्लॉयमेंट करके वो सेम चीज होती है, वो पूरा पूरा आपका बिजनेस प्रोसेस ही आउटसोर्स कर सकते हैं। इस तरह की कंपनीज भी हैं इंडिया में, छोटी छोटी SMEs हैं जो काम कर रही हैं ऑलरेडी, अगर जरूरत होगी तो मैं चाहे तो उनको कनेक्ट कर सकता हूँ जिसको भी अगर ऐसा कुछ। पवन स्वामी जी हैं, वो जानना चाहते हैं कि जो ये पीपी किट है इसको जो उनके पास एग्जिस्टिंग मशीनरीज है उनमें बना सकते हैं या कोई स्पेशल
मशीन चाहिए होती है इनके लिए। इसमें देखिए इसमें पीपीई किट भी बहुत सारी डिफरेंट कैटेगरी की आती है, जो हाईली स्पेशलाइज जो डॉक्टर कोविड पेशेंट के साथ काम कर रहे हैं उनके लिए एक सीलिंग मशीन होती है तो स्पेशलाइज होती है, अदरवाइज जो नॉर्मल पीपीई किट जो सारे लोग यूज कर रहे हैं आज, जो फ्रंट जो जैसे सफाई वाले यूज कर रहे हैं या जो क्लीनिंग वाले यूज कर रहे हैं उनकी पीपीई किट बिल्कुल नॉर्मल होती है, वो नॉर्मल सिलाई मशीन सबसे हो सकती है, अदर और हाईली स्पेशलाइज के लिए बस एक सीलिंग का एक होता है कि वो उसमें स्टिचिंग नहीं होती, सीलिंग की जाती है, उनको क्या चीज करना है ये इस पे डिपेंड करता है। I think it's the time now to conclude. I will thank both the speakers. Sanjay Nagi has very rightly brought into the notice that business is not going to be as usual. So a lot of innovation is needed and make the most important thing I felt. One of the most important things Sanjay mentioned is make less gut-based decisions and focus more on database information. This is going to be the key. Vijay Prakash ji ne bhi kafi achhi information di hai, and as again number of queries are related to you, sir, we certainly hope that NSIC at this time of adversity of MSMEs will come forward and support. And we sincerely thank both of the speakers. And I would like to request both the speakers to kindly share your presentation, because many a people have joined little late in the webinar, so they can be of advantage. And I would also like to thank all the participants and the organizing team from SMB Connect for organizing this. And there would be FB posts related to this, and any updates and any other questions left can be asked here also. Thank you all. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Be in touch. Yeah, sure. Thank you.